कई लोगों को हर समय जम्भाई आती रहती है, जिसको हम यॉर्निंग भी कहते हैं, और वो उसकी वजह से हर समय थके थके और नींद में रहते हैं। ये बताता है कि हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो रही है। तो इसके लिए एक्यूप्रेशर में LU9 एक पॉइंट है हमारी इंडेक्स फिंगर पर, ऊपर वाले जॉइंट पर। इसको 2 से 3 बार प्रेशर दीजिए और यहाँ पर बियोल मैग्नेट का येलो वाला पार्ट स्किन पर टच करा लीजिए। ये ट्रीटमेंट लेफ़्ट और राइट दोनों इंडेक्स फिंगर पर आपको करना है। रात को लगाकर सो जाए और सुबह इसको हटा दें। अगर आप ये मैग्नेट्स ऑर्डर करना चाहते हैं तो नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ जाकर इन्हें ऑर्डर कर सकते हैं।